हेलो एवरीवन, अगर आपने ये सब एक्सेसरी अभी तक इंटरव्यू के लिए बाय नहीं किया है ना, तो जल्दी से जाओ और बाय करो। वैसे सेम टू सेम लेने की जरूरत नहीं है, बट ट्राई टू बाय सिमिलर वन। इज एग्जैक्ट सिमिलर मिलना बहुत मुश्किल होता है। अब आप सोच रहे होंगे एक्सेसरीज का क्या काम, तो सुनो। कैबिन क्रू के इंटरव्यू में एक्सेसरी मैटर नहीं करती है। वो चीजें मैटर करती है, वो आपका कॉन्फिडेंस, ग्रूमिंग और कम्युनिकेशन। बट एक्सेसरी दे जस्ट कंप्लीट द लुक। अभी भी टाइम है, जल्दी से जाओ और अपनी स्मार्ट शॉपिंग करो और अपनी बेस्ट वर्जन बन के जाओ इंटरव्यू में। एंड ऑल द बेस्ट माय फ्यूचर कैबिन क्रू।